राजस्थान का कोटा शहर यूं तो एक छोटा सा ही शहर है, लेकिन इसकी कई खूबियां हैं जो इसे और शहरों से जुदा बनाती हैं। चाहे कोटा की कोचिंग हो या कोटा की कचौरी, कोटा का डोरिया हो या कोटा का डैम, कोटा का कल्चर हो या कोटा का स्टोन, या फिर हो कोटा का राष्ट्रीय दशहरा मेला, चंबल किनारे बसा कोटा अपनी कई खूबियों की वजह से जाना जाता है। आज कोटा में पूरे भारतवर्ष के लोग निवास करते हैं, जिसकी वजह से यहाँ विभिन्न प्रकार के रंग देखने को मिलते हैं। खासकर एक बड़ी संख्या में यहाँ वो विद्यार्थी रह रहे हैं जो अपनी शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं, अपने उज्जवल भविष्य के सपनों को पंख लगाने में जी जान से जुटे हैं। भले ही इन युवाओं की बोली जुदा हो, इनकी संस्कृति एक दूसरे से भिन्न हो, लेकिन कोटा में रहकर विभिन्न प्रांतों से आए ये लोग सामाजिक समरसता और विविधता में एकता की एक मिसाल कायम कर रहे हैं। विभिन्न धर्मों, जातियों, परंपराओं और संस्कृतियों वाले लोग कोटा में एक साथ मिलजुल कर रहा करते हैं और एक दूसरे के धर्म और रहन सहन का पूर्ण सम्मान करते हैं। यहाँ रह रहे सभी प्रांतों के लोग मिलजुल कर हर उत्सव साथ मनाते हैं, साथ मिलकर गाते हैं। ओनी चालू रे बजरंगा थारा दादा की मैं साड़ी, मयो तेरे नल बसिया के होर कोई बसे बिना, मयो तेरे नल कटिया के होर कोई कटे बिना। साथ मिलकर नाचते हैं और एक साथ मिलकर अपना दुख दर्द बांटते हैं और मुस्कुराते हैं। वास्तव में कोटा में रह रहे विभिन्न प्रांतों के लोग आज सामाजिक सौहार्द की एक खूबसूरत इबारत लिख रहे हैं,